जब गंगा जी स्वर्ग से आई, राजा भगीरथ की तपस्या से भगवान शिव ने जटाओं में संभाला। ऐसे भगवान शिव हुए हैं कि शायद भगवान शिव न होते तो गंगा जी इस पृथ्वी पर नहीं आती। इतनी महिमा भगवान शिव की है, जिनकी पूरा विश्व हरिद्वार से, प्रयागराज से, आदि आदि जगह से बहुत बहुत दूरी से कांवर लाता है और अपने निकट के भोले बाबा पर, शिवलिंग पर उनका जल चढ़ाता है। जो शिव मनोकामना पूर्ण करते हैं भक्तों की, उन भगवान शिव के लिए एक भजन। आदि शक्ति शिव की सदा, आदि शक्ति शिव की सदा हो रही जय जयकार। कलमल का मल धो रही ये गंगा की धार। ये कलयुग के मल को धो रही है, शुद्ध पवित्र कर रही है गंगा। लई गंगा सिर पे धारे, ओ धारे शिव शंकर भोले कैलासी। लई गंगा सिर पे धारे, ओ धारे शिव शंकर भोले कैलासी। तेरी महिमा बड़ी निराली है, तेरी महिमा अजब निराली है। तेरी जटन ने गंग संभाली है, तेने सगर पुत्र दिए तारे, हो तारे शिव शंकर भोले कैलासी। और भोले बाबा जब सागर मंथन हो रहा था, चहूं ओर हलाहल बह रहा था। मच रहा था रे हाहाकार, होकार शिव शंकर भोले कैलासी। जब सागर मंथन हुआ था अमृत निकालने के लिए देवताओं और दानवों के द्वारा, तो पहले हलाहल विष निकला था और उस विष को पानी समझ करके पशु पक्षी मरने लगे थे, मूर्छित होने लगे थे, तो हाहाकार मच रहा था। तो देवताओं ने भगवान शिव की तपस्या की कि हे शिव, इस हलाहल विष से हमको बचाओ। तो भगवान शिव ने उस हलाहल विष को अंजलि में लेकर के और अपने गले में उतार लिया और कंठ में ही रोक लिया। क्या हुआ? तुमने तुरंत हलाहल पिया था, वाने कंठ नीला तेरा किया था। तुमने तुरंत हलाहल पिया था, वन कंठ नीला तेरा किया था। लिया चंद्रमा माथे धारे, हो धारे शिव शंकर भोले कैलासी। लई गंगा सिर पे धारे, हो धारे शिव शंकर भोले कैलासी। हे भगवान शिव, आपने उस विष को भी पी लिया और विष को जब कंठ में रोक लिया, उससे भगवान शिव का कंठ नीला पड़ गया।
और कंठ नीला पड़ने के कारण भगवान का नाम पड़ गया नीलकंठ। उस विष की ज्वाला को, जलन को शांत करने के लिए भगवान शिव ने जो चंद्रमा निकला था 14 रत्नों में समुद्र से, उस चंद्रमा को अपने मस्तक पर धारण किया, क्योंकि चंद्रमा शीतल होता है, ठंडक देता है। उससे उस विष की तपन, जलन शांत हुई और उस चंद्रमा को मस्तक पर धारण करने के कारण भगवान शिव का नाम चंद्रमौली पड़ गया। इस गंगा जल के दर्शन से 100 जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं और गंगा जल का आचमन करने से, पीने से 200 जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं और गंगा में स्नान करने से 1000 जन्म के पाप नष्ट हो जाते हैं। और जहाँ भी इस गंगा जल को शुद्धि मंत्र बोल करके ओम ए पवित्रे पवित्रो वा सर्वावस्थांगतो अपि या स्मृत पुंडरीकाक्षे सेवायावांतरे शुचि, इस शुद्धि मंत्र से बोल करके जहाँ भी छिड़का जाता है वो स्थान शुद्ध पवित्र हो जाता है। जहाँ भी कोई शुभ कार्य होता है, पूजा पाठ, जन्मदिन, अनुष्ठान आदि, तो वहाँ गंगा जल को छिड़क करके पहले वो स्थान पवित्र किया जाता है। जिन वस्तुओं पर, सामग्री पर गंगा जल की बूंदें पहुँच जाती हैं, शुद्ध पवित्र हो जाती हैं। गंगा जल की ऐसी महिमा है कि गंगा जल में कभी कीड़े नहीं पड़ते, गंगा का जल का रंग कभी नहीं बदलता, गंगा के जल में कभी गंध नहीं आती। जैसा भर करके रखते हैं, सदियों बाद भी गंगा का जल वैसा ही मिलता है। ये है गंगा जल की महिमा। बोलिए गंगा मैया की जय।